अबे तरबूज वाले कहाँ जा रहा है तू? आगे नहीं जा सकता बिना पैसे दिए। भू भू, अच्छा बेटे पैसे लेगा, रुक अभी बताता हूँ तुझे। अरे उस्ताद जी मेरी गाड़ी को पुलिस वाली बना दो। अभी देखो मैं कितनी अच्छी पुलिस वाली गाड़ी बनाता हूँ, लेकिन फिर भी कोई तेरी वीडियो को ना लाइक करेगा ना ही चैनल को सब्सक्राइब करेगा। अरे नहीं उस्ताद जी, सभी लोग मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। अब मैं उस बुड्ढे को बताता हूँ जो सबकी गाड़ियाँ रोक के पैसे ले रहा है। अबे बुड्ढे सबकी गाड़ियाँ क्यों रोक रहा है? अरे सर मैंने कहाँ किसी को रोका है, ये तो खुद ही रुके हुए हैं। अरे जाओ भाई जाओ।